एक बार एक कहते स्कूल हैं में 4 उल्लू। दोस्त हुआ करते थे, तोता, मैना, तोता, कौवा मैना, और कौवा और उल्लू। उल्लू। उल्लू हमेशा टीचर का मजाक उड़ाया करता था और बाकी तीनों अच्छे से पढ़ा अच्छे करते से थे। पढ़ाई करते एक थे बार तीनों। उल्लू को शरारत करते हुए देख टीचर ने उल्लू टीचर ने को क्लास से बाहर बाहर निकाल दिया निकाल क्लास से। दिया। फिर उल्लू के अगले दिन क्लास में आते ही बाकी बाकी सालों तीनों बोले कि भाई अच्छे से अच्छे पढ़ से लिया पढ़ाई कर कर। लिया करो उल्लू भाई। बोला कि तुम अपने काम से काम से रखा काम। करो, मुझे मत समझाओ। फिर बाद में सब अच्छा पढ़ लिख गए। मैना को अच्छा गाना गाना आ गाना गया, तोता को अच्छा बोलना बोलना आ आ गया गया। और कौवे को मेहनत करना आ मेहनत गया। करना पर आ गया। उल्लू अनपढ़ रह गया। अनपढ़ फिर रह गया। बाद में उल्लू का साथ सभी ने छोड़ दिया और वो सबसे अलग रहने लग अलग गया। रहने जब लगा। से वो अलग रहने लगा उसे सिर्फ अंधेरा ही अंधेरे की भाया और आदत हो अब चुकी वो है। सिर्फ रात को ही बाहर निकलता रात को है ही और निकलते हैं। इसीलिए आज भी मूर्ख को उल्लू ही कहा उल्लू ही जाता बोला है। जाता है।